फ्रेंड्स Realme 2 Pro लॉन्च होने के पहले उसका सारे स्पेसिफिकेशन बाहर आ गया है और गाइस Realme का ओनर यानी कि CEO माधव सेठ ने सारे स्पेसिफिकेशन बोल दिया है एक इंटरव्यू में। और गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्या Realme 2 Pro के लिए इंतजार करना चाहिए या नहीं, क्या Realme 2 Pro एक वैल्यू फॉर मनी फोन हो सकता है नहीं, इसके बारे में। तो ये वीडियो आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए। और गाइस बीच में वीडियो को अच्छा लगा तो एक लाइक एंड शेयर जरूर कर देना। अब लोग लाइक नहीं करते हो यार, लाइक कर दिया करो क्योंकि मुझे पता चले कि वीडियो अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है। तो लाइक कर दिया करो और अच्छा नहीं है तो कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं थोड़ा इंप्रूव करने का कोशिश करूंगा। तो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए सुमन टेक्नो यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। गाइस पहले बात कर लेते हैं Realme 2 का कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में। गाइस डिजाइन के बारे में बात करें तो गाइस Realme 2 Pro में आपको बैक साइड में ग्लास बैक देखने को मिलेगा, डुअल कलर ग्रेडियंट देखने को मिलेगा जो कि एक फोन को एक अच्छा लुक देता है। डुअल कैमरा सेटअप, फिंगरप्रिंट सेंसर बैक साइड की तरफ देखने को मिल जाएगा। सबसे बड़ी बात है इसमें आपको डिस्प्ले में नॉच ना ही आपको ब्रेजरलेस वाटर ड्रॉप डिस्प्ले देखने को मिलेगा जैसे कि Oppo M9 Pro, Vivo V11 Pro में देखने को मिला था। सेम वाटर ड्रॉप डिस्प्ले यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएगा और जो कि एक फोन का लुक को अच्छा बनाते हैं। और गाइस नीचे जो चेन है वो भी काफी छोटा दिया गया है। और गाइस बात करते हैं इसका डिस्प्ले के बारे में तो गाइस 6.1 इंच का फुल HD डिस्प्ले देखने को मिलेगा। गाइस बात कर लेते हैं इसका प्रोसेसर के बारे में तो गाइस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा Qualcomm Snapdragon 660 जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है एंड गाइस 512 GPU में रन करता है। और गाइस यहाँ पे आपको गेमिंग अच्छा खासा चल जाएगा। PUBG, Fortnite, Asphalt जैसा बहुत सारे हाई पावर गेम बहुत अच्छे से स्मूथली चलेगा। तो आप गेमिंग एक्सपीरियंस Realme 2 Pro में अच्छा रहने वाले हैं। गाइस बात कर लेते हैं कैमरे के बारे में तो गाइस लीक्स के अनुसार बताया जा रहा है कि यहाँ पे आपको 16+2 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा देखने को मिल सकता है। और गाइस फ्रंट साइड में आपको 24 या 25 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल सकता है। गाइस कैमरा अभी तक कंफर्म नहीं है फ्रंट कैमरा, तो गाइस लीक्स के अनुसार ये आया है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। और गाइस बात कर लेते हैं इसका बैटरी के बारे में तो गाइस यहाँ पे आपको 3500 mAh की बैटरी देखने को मिलेगा। गाइस पता नहीं यहाँ पे फास्ट चार्जिंग दिएगा या नहीं, तो आपको अगर पता चलता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और गाइस बात कर लेते हैं इसका स्टोरेज के बारे में तो गाइस यहाँ पे आपको 3 वेरिएंट देखने को मिल सकता है, 3GB 32GB 4GB 64GB एंड 6GB 128GB। और गाइस सबसे बड़ी बात है इसका प्राइस। गाइस जो 4GB 64GB वाला वेरिएंट होगा वो गाइस यहाँ पे आपको 15,000 रुपीज के अंदर देखने को मिलेगा। और गाइस 15,000 रुपीज के अंदर अगर Realme 2 Pro आए तो गाइस इस प्राइस में जो सारे स्मार्टफोन है Redmi का, Xiaomi का, Honor का, जो सारे स्मार्टफोन है सबको बिल्कुल किल करके रख देगा। आपको क्या लगता है वो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मुझे तो लगता है यहाँ पे 15,000 रुपीज के अंदर एक बेस्ट, एक टॉप 1 स्मार्टफोन रहने वाले हैं Realme 2 Pro। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। गाइस आपको Realme 2 Pro के लिए जरूर इंतजार करना चाहिए। गाइस उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो को अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करना। और गाइस अच्छा लगा तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो क्योंकि मैं इस चैनल में बहुत सारे लेटेस्ट स्मार्टफोन का अपडेट देता रहता हूं। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो में, तब तक गुड बाय।